करियो सभी भैया को नमस्कार। मैं अरावली डेयरी फार्म किशनगढ़ जिला अजमेर राजस्थान से सेकंड लैक्टेशन 100% प्योरिटी। ला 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 बहुत ही हैवी मिल्किंग वाली काऊ है। प्योरिटी आप देख सकते हैं और लेवरटी बहुत ही प्यारी। ला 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 पीछे से चौड़ाई बहुत शानदार है गाय की। माकड़े वाली गाय है, दूध देगी मस्त। अरे आवाज है ओए। हाँ